क्या आप भी अपने बच्चे को बार बार न्यूबुलाइजेशन कराते हो? तो ये वीडियो आपके लिए है। हल्की सर्दी खांसी होते ही उनके पेरेंट्स बच्चे को न्यूबुलाइजेशन कराने के लिए हॉस्पिटल ले जाते हैं, लेकिन हर कफ कोल्ड के अंदर न्यूबुलाइजेशन जरूरी नहीं होता। ज़्यादातर बच्चों में ये कफ कोल्ड सिर्फ वायरल इन्फेक्शन होता है जो अपने आप ठीक हो जाता है। बार बार न्यूबुलाइजेशन से बच्चों की बीमारी जल्दी ठीक नहीं होती, बल्कि न्यूबुलाइजेशन के अंदर जो दवाइयाँ होती है उनके साइड इफेक्ट्स आते हैं, जैसे कि दिल की धड़कन तेज होना, पोटेशियम इम्बैलेंस होना, बिना मतलब का स्टेरॉइड का एक्सपोजर होना, और घबराहट होना और बेचैनी होना। नेबुलाइजेशन तभी दिया जाता है जब बच्चे का छाती जाम हो, साथ में सांस लेने में बच्चे को सीटी बजे और सांस लेने में तकलीफ हो। धन्यवाद।